हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। आप सबका मेरे चैनल में स्वागत है। फिर से एक बार हमारे पास फ्रेंड्स एक नैनो है नैनो मॉडल है। ये 2012 का मॉडल है फ्रेंड्स। और इस गाड़ी में प्रॉब्लम ऐसा हो रहा है कि मिस फायरिंग का प्रॉब्लम हो रहा है। मिस फायरिंग झटके देती है और येलो लाइट जो चेक लाइट रहती है इंजन का EMI लाइट वो लगी रहती है। और गाड़ी का फ्रेंड्स पिकअप लो हो जाता है, रेस भी नहीं होती और बंद भी हो जाती है। तो फ्रेंड्स इसमें हमने चेक किया, मैंने डायग्नोस्टिक किट लगा के चेक किया फ्रेंड्स। स्कैनर लगा के मैंने चेक किया तो उसमें ये बता रहा है फ्रेंड्स मिस फायरिंग सिलेंडर 1 बोल के। तो एक सिलेंडर मिस फायरिंग हो रहा था। तो मैंने जब चेक किया तो उसका कोड वायर का प्रॉब्लम था फ्रेंड्स। तो आपका भी गाड़ी का अगर मिस फायरिंग है तो सबसे पहला प्लग चेक करो, कोड वायर चेक करो और कॉइल चेक करो। तीनों में से एक हो सकते हैं और इसके बावजूद भी बहुत हो सकते हैं। लेकिन मैं आपको दिखाने वाला हूँ आज इस गाड़ी में क्या प्रॉब्लम है, क्योंकि गाड़ी कभी कभी चालू भी नहीं होती और कभी चालू हुआ तो फिर झटके देती, मिस फायरिंग होती है। तो कस्टमर ने गाड़ी छोड़ा है तो हमने इसको चेक करा, तो मैं इसके लिए वीडियो बना रहा हूँ कि मिस फायरिंग है, क्योंकि नैनो में मिस फायरिंग बहुत प्रॉब्लम आती है फ्रेंड्स। तो ये वीडियो आपका काम का लगा तो ये वीडियो पूरा देखना, और अच्छा लगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मेरे चैनल को। चलिए मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखिए, इसका हमने पीछे से कवर खोल दिया है। इसका कवर खोल दिया फ्रेंड्स। और ये देखिए इसका ये कोड वायर है फ्रेंड्स। जब मैंने इसको चेक किया प्लग, पहले तो मैं साफ़ करके लिया क्योंकि प्लग में फॉल्ट नहीं लग रहा था, इसके लिए प्लग चेंज नहीं किया। प्लग वही है, प्लग नए दिख रहे थे तो मैंने उसको वही रखा है। तो ये कोड वायर का डाउट आ रहा था मेरे को, क्योंकि ये तीनों में से एक हो सकते फ्रेंड्स। तो मैंने कोड वायर क्या किया, अभी ये वाला हम डाल के देखने वाले, क्योंकि मैंने देखा है डाल के, फिर आपके लिए वीडियो बना रहा हूँ मैं। ये देखिए ये जो नए दूसरे गाड़ी के कोड वायर है और इसके ये अभी हम लोग इसका स्टार्टर मार के देखेंगे चालू होता है कि नहीं। काका मार स्टार्टर। ये देखिए फ्रेंड्स, दोनों मार काका। बस देखिए फ्रेंड्स, ये चालू नहीं हो रहा जुना कोड वायर पे, और चालू हुआ तो भी मिसिंग करता है। तो हम लोग कुछ नहीं, ये जुना वाला कोड वायर है, इसको लगा के हमें देखना है। मैं आपको दिखाता हूँ फ्रेंड्स। काका चाबी बंद कर। बंद। फ्रेंड्स हमने इसका कोड वायर चेंज कर दिया। देखिए ये दूसरे गाड़ी का मैंने निकाल के रखा था और ये जो नया कोड वायर है। तो अभी इस पर चालू करके देखेंगे। काका मार चालू। ये देखिए फ्रेंड्स, गाड़ी ओके चालू हो रहा है। बंद कर काका, मार। ये देखिए फ्रेंड्स, ये कोड वायर के वजह से भी फ्रेंड्स बहुत प्रॉब्लम आता है फ्रेंड्स। ये कोड वायर के फ्रेंड्स, तो ये कोड वायर ख़राब है इसके, क्योंकि आप ऐसा देख नहीं सकते फ्रेंड्स कि क्या ख़राब है इसके अंदर, क्योंकि इसके अंदर से तो करंट पास होता है और उसके वजह से कभी कभी करंट लीकेज भी होता है, पता नहीं चलता। तो फ्रेंड्स ये कोड वायर हमने दूसरा गाड़ी का लगाया तो गाड़ी ओके हो गया है। तो आपका गाड़ी का भी फ्रेंड्स कोड वायर चेंज करके देखो, अगर होता रहे तो ठीक है फ्रेंड्स, अगर नहीं हो रहा है तो प्लग चेंज करो, फिर कॉइल चेंज करो, फिर इसके बाद आपको हल्लो लेके सब चेक करना पड़ेगा फ्रेंड्स। लेकिन मैक्सिमम इसका कॉइल जाता है, कोड वायर जाता है और प्लग जाते हैं। तो फ्रेंड्स ये गाड़ी का हमने कोड वायर लगा के ट्रायल पे आए थे यहाँ पे बाहर आउटसाइड में। ये देखिए यहाँ से आप ग्रीन देख सकते। आज संडे इसीलिए फ्रेंड्स ट्रायल मारने आए थे। ये गाड़ी का प्रॉब्लम भी सॉल्व किया है और ये गाड़ी के लिए मैं आप लोगों को मैंने सोचा कि आउटडोर बनाएंगे, क्योंकि हमेशा मैं आपके लिए मैं बनाता हूँ वर्कशॉप में।
तो मैं सोच रहा था इस बार कि बाहर किधर तो आउटसाइड बनाएंगे। आप सुन सकते पंछियों का आवाज़ आ रहा है, चिड़ियों का आवाज़ भी आ रहा है, और पीछे ग्रीन एकदम गार्डन एरिया है। स्कूल है फ्रेंड्स यहाँ पे गवर्नमेंट का। तो यहाँ पे आए तो मैं आपके लिए बनाने के लिए। ये वीडियो अगर अच्छा लगा तो लाइक करो, शेयर करो और सब्सक्राइब करो मेरे चैनल को। फ्रेंड्स, आप लोग को मैंने दिखाया कि कोड वायर चेंज करके गाड़ी चालू बंद कैसा हो रहा है, और चालू कभी होता है कभी नहीं होता है, कभी मिस फायरिंग करता है। तो फ्रेंड्स, अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा है तो आप लाइक शेयर सब्सक्राइब करो। और फ्रेंड्स, मेरे से बात करना है, मैसेज करना है, चैटिंग करना है तो फ्रेंड्स मुझे इंस्टाग्राम पर मैसेज करो, इंस्टाग्राम पर फॉलो करो, और अपना फ़ोटो वीडियो जो भी प्रॉब्लम के साथ भेजना चाहते हैं तो फ्रेंड्स इंस्टाग्राम पर मुझे वीडियो अपलोड कर सकते, आप भेज सकते और फ़ोटो भेज सकते फ्रेंड्स। तो भेज कर मैं वहाँ पे आपको बताऊँगा। उसके लिए कम्युनिटी टैब में भी मैंने फ़ोटो अपलोड किया है फ्यूज़ का और बहुत से प्रॉब्लम का, प्राइस का, फ्यूज़ बॉक्स का, रिले का प्रॉब्लम्स हो। तो फ्रेंड्स कम्युनिटी टैब में भी कमेंट करो, लाइक करो, कमेंट करो, और वहाँ पे भी मुझसे बात कर सकते हैं फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स, मेरे वीडियो आप लोग देखते हैं उसके लिए आपको धन्यवाद, थैंक यू सो मच। और भी नए नए टॉपिक पे नए नए वीडियो आपको चाहिए तो फ्रेंड्स मुझे मैसेज करो, मुझे कमेंट करो फ्रेंड्स इंस्टाग्राम पर, नहीं तो कम्युनिटी टैब में मुझे फॉलो कर सकते और वहाँ पे मुझे बोल सकते, तो मैं आपके लिए स्पेशली वैसा वीडियो बनाऊँगा और वीडियो लाऊँगा फ्रेंड्स। तो थैंक यू फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही। मैं